हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक विद सुहेब। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाला है कि आप ऐसे कोई भी ऐप अगर आपको मन करता होगा, इस पर ऐसे क्लिक करिएगा तो देखिए अभी टक टक यहाँ पे करेगा। अभी देखिएगा, देखिए आप जिस भी ऐप पे ऐसे क्लिक करेंगे या भी जिस ऑप्शन पे ऐसे क्लिक करेंगे वो यहाँ पे आवाज़ करेगा। तो अगर आप ऐसा ही सेटिंग आप करना चाहते होंगे अपने मोबाइल में तो क्या करना पड़ेगा, इस वीडियो को फुल वॉच करना पड़ेगा और कहीं भी स्किप मत करिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कि आप कैसे वो वाला सेटिंग आप कर सकते हैं कि आप कोई भी ऐप अगर चालू करें तो आपका टक टक वहाँ पे आवाज़ करे। बहुत लोग के मन में ख्याल होता होगा कि कैसे हम करें, कहाँ से करें। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप वो वाला सेटिंग कहाँ से कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे हमारे न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए जहाँ समय ना लेते कर दे वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको सेटिंग एप्लीकेशन अपना ऑन करना पड़ेगा। आपका जहाँ भी सेटिंग एप्लीकेशन है उसे ऑन करिएगा। ऑन होने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुल के आएगा। तो यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन यहाँ पे देखने का आपको मिलेगा। इस पर आप यहाँ से भी आप कर सकते हैं, नहीं तो आपको अगर सही से समझना है तो यहाँ पे ऐसे नीचे करते हुए आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे लिखा साउंड वाइब्रेशन। इस पर ऐसे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद तो ऐसे नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहाँ पे लिखा है एडिशनल सेटिंग। इस एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन में से करिए क्लिक। ऐसे क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे टैप साउंड नाम से यहाँ पे ऑप्शन है। ये देखिए हमारा इनेबल नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसे आपको इनेबल कर देना है। आप जैसे इसे इनेबल कर देंगे तो आपका जो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे जिस भी बटन पे या ऐप पे या किसी भी चीज़ पे, तो हमारा वो टक टक वो आवाज़ करेगा। अभी देखिएगा, देखिए हमारा ये आवाज़ करने लगा है। तो अगर आपको आपसे इनेबल नहीं होगा तो इसे इनेबल कर दीजिएगा, चालू कर दीजिएगा। आप कभी वो सेटिंग ऑन हो जाएगा, तब जिस भी ऐप पे आप क्लिक करेंगे तो आपका वो ऐप आवाज़ करेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा हमारे नॉलेज तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे हमारी न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और ऐसे हम न्यू ट्रिक आपको देते रहें।